Well, hello everyone and welcome to our channel, The Nation Needs You, all about SSB. We interviewed Dheeraj, hailing from Jammu, and a Georgian from Rashtra Military School, Bangalore, who got recommended in his very first attempt for National Defence Academy, and who was told by Major General VPS Bhakuni that this boy will crack SSB. So our very first question for Dheeraj was, when did he start his preparation? For NDA, basically, if I talk about it, जब हम सिक्स क्लास में मिलिट्री स्कूल ज्वाइन करते हैं तो तभी से हमारी थोड़ी थोड़ी प्रिपरेशन स्टार्ट हो जाती है, बिकॉज हमारी बेसिक रूटीन वैसी होती है कि थोड़ी थोड़ी क्वालिटीज इम्बाइब होने लग जाती है, और फाइनल राउंड ऑफ प्रिपरेशन सो स्टार्ट होता है वंस वी एंटर आवर 12th क्लास. तो हमारा मेन फोकस बोर्ड्स नहीं रहते हैं, हमारा मेन फोकस रहता है 12th क्लास में रहते ही NDA क्लियर कर लेना. सो वी आर मेनली अपॉन इट. और जब एक बार 12th में हम लोग आ जाते हैं तो आवर स्कूल ऑर्गेनाइजेस डिफरेंट क्लासेस एंड देन वी आर गिवन सेल्फ स्टडी टाइम, तो उसी में हम लोग प्रिपरेशन करते हैं, तो टाइम मिल जाता है, सो वी कैन प्रिपेयर ऑफ SSB. वी वर क्यूरियस टू नो अबाउट राष्ट्र मिलिट्री स्कूल. तो ऐसा कुछ नहीं कि आर्मी वालों को ही पता है मिलिट्री स्कूल के बारे में. एक्चुअली आई डिडंट नो अबाउट इट, मेरे को भी नहीं पता था, बट देयर वाज दिस जॉर्जियन हु मेट माय फादर. तो उन्होंने बताया कि बच्चे को अगर बोर्डिंग स्कूल में ही भेजना है तो मिलिट्री स्कूल में भेजना. तो देन आई केम टू नो अबाउट इट. और अब तो ऑनलाइन सब चीज़ें मिल जाती हैं. वी हैव आवर वेबसाइट, स्कूल की वेबसाइट है rashtramilitaryschools.in. उसमें टाइम टू टाइम सब अपडेट्स आते हैं, जब भी फॉर्म्स रिलीज होते हैं, जब भी ट्रेनिंग्स होती हैं. So our next question was regarding role of his school in his selection. Yes, school का बहुत ज़्यादा ही बड़ा होता है role, because school ने ही सब कुछ सिखाया है. उसमें नहीं रहते तो घर पे रह के इतना कुछ इंसान नहीं सीख पाता है. School में 24/7 कुछ ना कुछ हम सीखते ही रहते हैं. कभी seniors की dance सुन के सीखना, कभी अपने juniors को सिखाना. सर school में नहीं रहते ना, hostel भी school के अंदर ही है, तो 24 घंटे कुछ ना कुछ चलता रहता है. So in morning 6 o'clock to 7 o'clock we used to have daily PT, and our PT instructors or the seniors, they used to guide us and take our PT. Also once in a week we used to have drill classes, so we are taught the basic drill in our school to come up to the standard. Then we have breakfast in the cadets mess. We have a proper mess in the school, and there are appointments assigned for various roles, and we have a grace system like an NDA. So everyone starts with the prayer and ends with the prayer, and then we proceed for the assembly. Every day, some or the other cadet gets a chance to get on the to the stage, so confidence badh jata hai usse, aur aise aise dheere dheere insaan seekhta hai. We have classes 9 to 2. Usme bhi sirf classes nahi chalti, but सीनियर्स का बहुत रोल होता है. जैसे कि अपॉइंटमेंट्स जो डेजिग्नेटेड होते हैं उनका बहुत ज़्यादा काम होता है स्कूल में, और टीचर्स वगैरह भी सिर्फ पढ़ाई की बात नहीं करते, वो हमारे मेंटर्स, पेरेंट्स, सब कुछ है वहाँ पे, और वो लोग हमें सब सिखाते हैं. सर एट टू वी प्रोसीड फॉर लंच अगेन इन कैडेट्स मेस, एंड देन वी आर गिवन अ फ्री पीरियड ऑफ अबाउट हाफ एन आवर. देन वी हैव गेम्स फ्रॉम 3 to 5. वी हैव ऑल द गेम्स इन द स्कूल लाइक स्विमिंग, बॉक्सिंग, and then we have football, basketball, cricket, all the games a cadet can play any of them during his free time, and we are basically told to excel in 2 of them, 2 field sports and 1 court sport, or 2 team games or 1 individual. And then in the evening we have self study time from 6 to 8. Then we have dinner at 8, and after that again we have a self study time from 8:30 till 10. At 10 we have a fall in. And that too, that these small fall-ins and roll calls, they imbibe a lot of discipline in the cadets there, because it's all done very standard-wise. The house captains and the school captain, they are all are involved in it. So, बहुत ज़्यादा role होता है उनका. And then at 10 we break for the day. We are ordered to switch off our lights by 11, but that usually doesn't happen. उसके बाद भी रात में कुछ ना कुछ चलता ही है. So it's like 24/7 you are learning something here. I played football and hockey, and we are basically made to learn swimming. Wo compulsion hai. So swimming sabko aati hai,
तो द स्पोर्ट्स उठाते हैं तो फुटबॉल एंड हॉकी में माइंड व्हेन आस्क्ड दैट यू विल बी प्रो इन स्विमिंग लिसन टू हिज अटरली ऑनेस्ट रिप्लाई यस थोड़ी बहुत मतलब होती है क्योंकि उतनी एक्सपर्टीज से नहीं आती हमें बट इतना है कि बाकियों से कम होगी और नेक्स्ट क्वेश्चन इज एनसीईआरटी इनफ फॉर प्रिपरेशन देखो अब सबका डिफरेंट लेवल होता है अब किसी को जस्ट पास करना होता है एग्जाम समवन हैज टू टॉप द एग्जाम किसी को एवरेज मार्क्स लाने होते हैं तो जिसको जस्ट पास करना है एनसीईआरटी पढ़ के इज ओके बट इफ यू हैव टू सिट फॉर अ कॉम्पिटिटिव एग्जाम एंड स्कोर वेल तो कॉम्पिटिटिव ओरिएंटेशन से तो पढ़ना पड़ेगा ही सो आई यूज टू रिलाई ऑन अरिहंत पाथफाइंडर बहुत अच्छा सोर्स है वो हमारे स्कूल में से बाइबल मानते हैं एनडीए करने के लिए बिकॉज उसमें सब कुछ है एंड देन प्रीवियस ईयर पेपर्स फॉर एनी यूपीएससी एग्जाम मैंने सुना बहुत अच्छे होते हैं बिकॉज द क्वेश्चंस आर मोस्टली रिपीटेड सो वैल्यूज चेंज वगैरह हो जाती हैं बट सम सॉर्ट ऑफ क्वेश्चंस वो हमेशा आते ही आते हैं तो पाथफाइंडर एक अच्छा सोर्स था फॉर जनरल नॉलेज एंड ऑल मैं थोड़ी बुक्स कम ही पढ़ता हूँ तो आई यूज टू प्रेफर ऑनलाइन सोर्सेज लाइक देर आर सम ब्लॉग्स लाइक militarychoice.com वो monthly review देते रहते हैं वो so we can have a good idea of the current affairs too also teachers वगैरह बहुत help करते हैं school में and that's all इतने में हो जाना चाहिए थोड़ा dedication बहुत चाहिए you can't expect कि बस NCERT करके मैं बैठ जाऊँ और हो जाएगा अपने आप तो कुछ नहीं होता no doubt he is really a boy with great clarity so what was Dheera's written strategy See, what I did 15 days before the exam was I left studying. मैंने कुछ नहीं पढ़ा सिर्फ मैं previous year question paper solve करता था mock tests लेके with proper timing with proper correction ताकि exam वाला feel आ जाए और ज्यादा पढ़ने से कुछ फायदा नहीं है last moment पे because पहले वाला भी confusion में चला जाता है तो इसीलिए जितना पढ़ना है पहले पढ़ो अच्छे से उसके बाद revise करो वो ज्यादा अच्छा है मेरे हिसाब से मैंने कैलकुलस अब तक नहीं की है मतलब 12th की कैलकुलस मैंने नहीं की थी बिकॉज 11th में हमें बोला जाता है अच्छे से मैथ्स पढ़ना तो उस टाइम में तो कोई ध्यान देता नहीं है पर 12th में आते हैं तो धीरे धीरे याद आता है कि हाँ एनडीए एग्जाम है तो देन वी स्टार्ट स्टडिंग सेलेक्टिवली तो थोड़ा सा स्मार्ट वर्क इस टाइम पे जरूरी है अगर आपके पास टाइम कम है तो स्मार्ट वर्क बहुत जरूरी है यू हैव टू चूज बिटवीन दी सब्जेक्ट्स एंड दी टॉपिक्स कि हाँ मुझे ये कवर करना है तो ये मैं अच्छे से करके जाऊँगा ये नहीं करना है तो चलो लीव इट और जो नहीं करना है उसको भी बस थोड़ा तो रहना चाहिए कि इफ अ वेरी सिंपल क्वेश्चन कम्स यू मस्ट बी एबल टू अटेम्प्ट इट वी वर क्यूरियस टू नो इज एनी टाइम टेबल रिक्वायर्ड फॉर प्रिपरेशन उसके लिए मैं ये कहूंगा कि रूटीन बनाना तो किसी के लिए भी मुश्किल नहीं है इवन स्टेइंग एट होम यू कैन प्लान अ रूटीन फॉर योरसेल्फ और हैव अ टाइम टेबल तो जो चीजें आप इंक्लूड करना चाहते हो अपने टाइम टेबल में अच्छा है जैसे फिजिकली फिट रहो थोड़ा अपने एरियाज जो हैं उनको कवर करो रोज ऐसा नहीं है कि इफ यू अगर किसी चीज को छोड़ दोगे थोड़े टाइम के लिए तो पक्का भूल जाती है यू हैव टू रिवाइज इट तो इसी तरह इफ समथिंग स्टेज इन योर टाइम टेबल यू स्टे एक्सपर्ट एट इट तो इसी तरह से यू हैव टू पुट इन एक्स्ट्रा एफर्ट्स अगर बाहर रहते हो तो आपको एक फ्रेंड सर्कल भी ऐसा चाहिए आपको हेल्प कर सके हर टाइम जो सबसे बहुत बड़ी चीज है एनवायरनमेंट तो अगर वो अच्छा मिल जाएगा तो इफ यू पुट इन एफर्ट्स इट विल बी देन कम्स वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन डे वन और स्क्रीनिंग सबसे पहले तो मुझे यहाँ पे इतनी चीज कहनी है कि डे वन होता है हमको पता है उनको फिल्टर आउट करने के लिए जो बस मॉब को फॉलो करने गया होता है एसएसबी का बेसिक आइडिया वही होता है स्क्रीनिंग का कि हम फालतू के कैंडिडेट्स अंदर ना रखें तो सबसे पहले अगर आपके पास डेडिकेशन है तो वो डर तो दिल से निकाल देना चाहिए कि हम स्क्रीनिंग नहीं होंगे सेकंड थिंग व्हाट माय स्ट्रेटेजी वाज कि मैं जहाँ कोचिंग एकेडमी में गया था वहाँ बताया कि केस स्टडी करो अपने आप पे दे टोल्ड मी कि 6th से 12th तक लेके जो भी किया है यू डू अ केस स्टडी ऑन योरसेल्फ राइट इट आउट एंड टेल अस तो मैंने कुछ 6-7 पेज का लिखा वॉट एवर आई डिड बड़े बड़े इवेंट्स देन दे टोल्ड कि अब इसको तू देख हर एक लाइन में एक स्टोरी बन सकती है एंड देन आई थॉट यार ये बात तो सही है बिकॉज एवरीथिंग इन आवर लाइफ इज लाइक अ स्टोरी तो व्हाट मैटर्स देयर इज कनेक्ट कर पा रहे हो कि नहीं पीपीटी में वैसे ही जो पिक्चर आती है वो बहुत ब्लर होती है सो व्हाट मैटर्स इज योर परसेप्शन एंड इफ यू कनेक्टेड वेल टू योर लाइफ दैट विल बी गुड
तो इसी तरह से बहुत सारी स्टोरीज एक तरह से दिमाग में थी कि हाँ ऐसा ऐसा मेरी लाइफ में हुआ है, सो आई कैन प्लान आउट अ स्टोरी ऑन इट. देन फॉर द स्टोरी राइटिंग पार्ट यू शुड बी वेरी क्लियर इन राइटिंग डाउन योर एक्शंस, बिकॉज लोग क्या करते हैं बस स्टोरी लिख देते हैं कि हाँ स्टार्टिंग हुई एंडिंग हुई, एक हीरो था जबरदस्ती की प्रॉब्लम क्रिएट की एंड ही कम्स आउट एंड सेव्स. तो ऐसा कुछ जरूरी नहीं है, दे आर नॉट एक्सपेक्टिंग एनीथिंग आउट ऑफ यू. चार मिनट में आप एक इतनी बड़ी स्टोरी तो लिख नहीं सकते, सो दे आर एक्सपेक्टिंग अ वेरी नॉर्मल स्टोरी. सो इफ यू डिस्क्राइब योर लाइफ इवन तो वो भी अच्छा है. दिस इज अ वेरी स्मॉल आइडिया, बाकी तो देर आर अ लॉट्स ऑफ आइडियाज की ओल्ड, मतलब की सोशल इश्यूज वगैरह पे कनेक्ट कर दो, ये सब होता रहता है. स्टोरीज लिखना अलग बात है, सेकंड पार्ट इज नरेशन. वहां पे हमारा कॉन्फिडेंस दिखता है कि हमारा कॉन्फिडेंस क्या है. कॉन्फिडेंस लेवल अगर है, वी आर लाउड एंड क्लियर इन नरेशन, सो यू विल श्योरली गेट स्क्रीन्ड इन, बिकॉज ग्रुप डिस्कशन तो चलता ही नहीं है डे वन पे. इट्स लाइक अ कंप्लीट फिश मार्केट और वो कोई जज भी नहीं करता है, ऐसा लगता है, बिकॉज दे आर जस्ट लाइक 30 seconds स्टॉप. एंड सो यू हैव टू बी वेरी क्लियर इन योर नरेशन पार्ट, loud and clear, so that the assessors are able to make out ki haan tum alag ho baakiyon se. Wo wahan assess karne baithe hain, they are there to select you out, lekin kuch dikhana to padega. You have to give some input ki haan main aisa hoon. Very good. So this was day one strategy. Baki OIR thoda bahut practice kiya tha, so it goes well. So we gave Dheeraj a PPDD story. Let's hear his thought on it. So, अगर मेरे से पूछा जाए उसपे story बनाने को, so I'll make a story out of my own life where I am some appointment of the school or as in charge of the NCC. So I am told to plan a trip or a scouting camp to the Himalayas or any other glacier anywhere. And then we plan out the basic things like we usually do in hierarchy. Like we take the permissions and we arrange for the basic things, basic amenities which we require while camping. And then we arrange for the traveling, food. All these small, small things will add to your story. This will show that how good you are at planning. So if you are here, also the interviewing officer may even ask you in the interview to plan a tour or something. So this will show how good you are at planning. So you can plan out a trip this way. And in the end, they can be motivated by the trip and share their experiences to other junior cadets in the school so that they can also be motivated. So this will be a simple and sweet story. Then why not problem creation and solution providing approach? The reason is, सबसे पहले तो it connects with my life. दूसरी बात, हर चीज में negative ढूंढना जरूरी नहीं है. So even if there is a smoke coming out of some house, it can be a fire drill. It is not necessary that कि वैसा ही आग ही लगी होगी या कुछ बड़ा ही हो रहा है. So अगर अपनी लाइफ से रिलेट करते हैं तो इट इज इजी टू राइट डाउन अ स्टोरी और जल्दी भी लिख पाते हैं. तो ये सब चीजें मेरी लाइफ में हुई है, सो आई कैन रिलेट इट टू माई सेल्फ. अगर आप बात कर रहे थे एक हीरो की, तो अगर यहाँ पे सारों की प्लानिंग एक पे भी डल सकती है, जैसे कि जो इंचार्ज होता है टीम का, ही यूजुअली टेक्स अप द रिस्पॉन्सिबिलिटी. तो हम उसको हीरो बना के उसकी प्लानिंग लिख सकते हैं. तो वन हीरो स्टोरी हो गई. कभी नहीं, मतलब हमें भी यही सिखाया था ऐसा. सबसे पहले हमारे स्कूल में, मतलब ऐसे ऑफिसर्स आते रहते हैं, रिटायर्ड ऑफिसर्स, एंड दे हमारे स्कूल के, आप किसी 10th 11th वाले को भी उठा के पूछोगे कि टेल मी द प्रोसीजर ऑफ एसएसबी, सो ही विल टेल यू वेरी ब्लंटली एंड क्लियरली, बिकॉज हम एकदम थरो हो चुके होते हैं 12th में आने तक एसएसबी के प्रोसीजर से. वो एकदम रटा हुआ होता है दिमाग. सो हर टाइम हर इंसान वही बोलता है, बी योरसेल्फ एंड फालतू की प्रॉब्लम्स क्रिएट नहीं करनी है. If you cannot see a problem in the story or the picture which is shown to you, then why create it? Better relate it to yourself and keep it a small incident or a story. So, wo zyada achha rehta hai, because this will show that you are eager for rewards. Agar aap zabardasti ek hero bana rahe ho, situation create karke ki nahi yahan pe negative hai aur ab main hero ban ke aaya hu aur main jeet gaya, and every time they'll write in the last that he was rewarded by someone. So this will show your hunger for being rewarded. So ye ek negative point ho jata hai. We were surprised how he developed such a maturity and traits.
ऐसा कुछ नहीं है, जब सीनियर क्लासेस में आते हैं 11th 12th में तो धीरे धीरे रिस्पॉन्सिबिलिटीज मिलती है, तो जब आप एक अथॉरिटी की तरफ से सोचने लग जाओगे कि व्हाट यू विल एक्सपेक्ट आउट ऑफ अ स्टूडेंट दैट यू वांट टू सेलेक्ट, तो आपको पता चलेगा कि हाँ ये ऐसा रिएक्ट करता है तो आई विल डेवलप दिस टाइप ऑफ परसेप्शन. अब SSB में they are eager to select a candidate who is trainable. तो अगर वो तो वही चीजें ढूंढेंगे कि हाँ if he is trainable then we'll select him. अगर वो हर चीज में negativity ढूंढ रहा है then why select him? There are lots of others who want to come. तो ये समझ धीरे धीरे आई, एक साथ तो नहीं आती. जब धीरे धीरे ऑफिसर से मिले और धीरे धीरे इंटरेक्शंस पड़ती हैं स्कूल में, एज यू गेट सीनियर बहुत सारी रिस्पॉन्सिबिलिटीज आती हैं, तो धीरे धीरे समझ आती है. एंड देन व्हेन यू कम नियर एसएसबी तो फिर और ईगरनेस बढ़ती है कि हाँ ऐसा कैसे होता है, ऐसा क्यों होता है. तो व्हेन यू स्टार्ट थिंकिंग अबाउट अ थिंग यू विल गेट टू नो. वी वर कीन टू नो दैट हाउ क्रिटिकल वर हिज सीनियर्स इन हिज जर्नी. हमारे स्कूल में हमारे पेरेंट्स हमारे सीनियर्स ही होते हैं एक तरह से. जब सिक्स क्लास में एक बच्चा आता है तब से लेके एंड पॉइंट तक उसको सब चीजें वही सिखाते हैं सीनियर्स. लाइक इन द एकेडमीज इट हैपेंस अंडर स्टडी ओवर स्टडी सिस्टम, वैसे ही हमारे स्कूल में होता है कि चार हाउसेस में बच्चों को बांट देते हैं. देन इट्स द हाउस सीनियर्स रिस्पॉन्सिबिलिटी टू टेक केयर ऑफ द ग्रूमिंग ऑफ अ स्टूडेंट और अ कैरेट. तो सीनियर्स का बहुत ज्यादा बड़ा रोल प्ले होता है लाइफ में हमारी. अभी जैसे कि मैं आपको बताता हूँ, मैं सिक्स क्लास में था सो ये सारा कॉन्फिडेंस ऐसे नहीं आया, बहुत टाइम लेके आया. जैसे आई वॉज इन सिक्स क्लास तो मैं ऐसे ही नॉर्मल से कैडेट था, ज्वाइन किया था स्कूल. तो हाउस कैप्टन जो हमारे सीनियर थे वो भी ऑफिसर हैं इंडियन आर्मी में, तो वो सीनियर थे. तो वो आए बोलते धीरज, ऐसे बोलते छोटू नाम क्या है, सो आई सेड भैया धीरज. तो ही टोल्ड कि एलिगेशन में जाएगा, तो मैंने कहा हाँ भैया जाऊँगा. Then he said, okay, you practice for 1 week and then we'll see. We'll select one out of you. There was one other with me who was practicing. So then he didn't select me. So बोलते तू ज़्यादा expressions दे रहा है. मैंने कहा ठीक है. फिर एक दो महीने बाद debate हुई. So he came to me and told धीरज तू debate में जाएगा interjector बन के. So I was like मेरे को तो कुछ पता ही नहीं है debate के बारे में. बोलते तेरे को कुछ नहीं करना है, बस वहाँ जाके जो बोलेगा उस पर questions पूछने. You just have to interject him. So, तब मैं पहली बार स्टेज पे गया था और I was like sweating hard. So, तब धीरे धीरे फिर हुआ. फिर सिक्स क्लास से ऐसे से जैसे जैसे क्लासेस बढ़ती हैं फिर मेरे को शौक आने लगा कि मैं स्टेज पे बहुत जाता था. मेरे को बहुत मतलब धीरे धीरे इंटरेस्ट आने लगा, स्टेज पे जाने में मजा आने लगा. फिर मैंने धीरे धीरे सिंगिंग वगैरह स्टार्ट की, मैंने म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट्स बजाना शुरू किया, तो स्टेज पे जाने का मौका मिलता रहता था. देन फिर उसके बाद धीरे धीरे ऐसे बड़े इवेंट्स कुछ नहीं आए. फिर 10th क्लास आई, देन बोर्ड एग्जाम्स वाज़ है, तो तब फिर थोड़ा मेरे को पता लगा कि जब मेहनत करो तो हम कुछ कर सकते हैं. बिकॉज उस टाइम पे डेडिकेशन थी कि हाँ पेरेंट्स ने कहा 90% क्रॉस करना है तो करना ही करना है. तो उस टाइम पे ऐसे भी दिन रहे कि एग्जाम से एक रात पहले सोई नहीं, पूरी रात जग के अगले दिन एग्जाम देके फिर ही सोए. तो फिर धीरे धीरे ऐसा एटीट्यूड डेवलप होता है कि छोड़ना तो किसी चीज को नहीं है. फिर हम 11th में आए, देन वी आर गिवन द रोल्स ऑफ अपॉइंटमेंट्स. तो मेरे को दो तीन अपॉइंटमेंट्स, मेरे को दो अपॉइंटमेंट्स बना दिया गया. फिर धीरे धीरे यू जब सीनियर्स बन जाओ तो फिर जूनियर्स के सामने बोलना पड़ता है, उन्हें समझाना पड़ता है, तो वो सब धीरे धीरे कॉन्फिडेंस आ जाता है. इवन मेरे को जब कभी कभी लगता था कि हाँ यार अब मेरी इंग्लिश स्पीकिंग जा रही है, तो आई यूज टू टेक अ फॉल इन ऑफ माई हाउस एंड कुछ भी बोलता था उनको. मतलब कुछ भी समझाना होता था तो ऐसे इंग्लिश में समझा देता. फिर देखता था कि अगर मैं ऐसे रुक तो नहीं रहा हूँ बीच में, और अगर रुकता था तो फिर आई यूज टू टेक केयर ऑफ माई सेल्फ. Then there was this English teacher of mine. वो इन्होंने 11th में मेरे को बुलाया, तो बोलते धीरज एक डिबेट है इंटर स्कूल, 12 schools were participating from all around Bangalore. तो she told me कि जाएगा. मैंने कहा हाँ मैम जाऊँगा, लेकिन उस टाइम पे बहुत सारे. मैंने कहा मैं क्यों. So she told me तू खाली खड़ा है, तेरे को भरने में आसानी होगी, जो बाकी सारे वो पहले से भरे हुए हैं उनको छोड़ दे. तो उस टाइम पे उन्होंने मेरे को उस टाइम उन्होंने बहुत प्रैक्टिस करवाई मेरे को. उस टाइम मैं फर्स्ट आया उस कंपटीशन में, तब मेरे को कैश अवार्ड भी मिला, तो थोड़ा हाँ लगा. फिर 4-5 दिन बाद सब नॉर्मल हो गया. फिर मुझे पता चला कि एक परफॉर्मेंस से तुम एक्सपेक्ट नहीं कर सकते हो कि बार बार तुम्हें वो सब मिलेगा. तो फिर मैंने धीरे धीरे इस साइड इंटरेस्ट लेना शुरू किया.
फिर एक और डिबेट थी, वो 5वें मिलिट्री स्कूल्स के इंटर स्कूल होती है, उसमें मैं सेकंड आया था। फिर उसमें मुझे पता चला कि वापस नीचे हो गया, कुछ करना पड़ेगा। देन जब मैंने 10th क्लास पास की थी तो मैंने अपने पेरेंट्स को कहा था कि अब मेरा अगला स्टॉप एनडीए है, मेरे को 11th के रिजल्ट्स मत पूछना, द नेक्स्ट थिंग आई एम प्रिपेयरिंग फॉर इज एनडीए। तो पेरेंट्स की भी बहुत ज्यादा हो गए कि उन्होंने मेरे पे ट्रस्ट किया, उन्होंने मेरे से 11th में रिजल्ट्स नहीं पूछे, दे जस्ट आस्क कि पास हो गया, एंड आई टोल्ड यस आई पास, सो दे वर हैप्पी because they trusted me. फिर 12th में आए, तो 12th में हमारे स्कूल ने एक सेशन ऑर्गेनाइज किया मेजर जनरल VPS भाकुनी के साथ, he was the commandant of SSB Bangalore 2 years back, so he came to our school and he was giving us orientation about SSB. So we were sitting there and he asked me some question and I just stood up and gave the answer very confidently. So उस दिन उन्होंने बोला कि everyone around here, all of you are sitting, I am telling this here that this guy will surely clear SSB. I don't know about medicals and all. So उस दिन मेरे को लगा कि इस हिसाब से जिस हिसाब से मैं चल रहा हूँ ऐसे तो रिटर्न ही क्लियर नहीं होगा, SSB तक तो दूर की बात है। तो देन थोड़ी आंखें खुली कि हाँ अब 12th में आ गए हैं, अब एनडीए के लिए तैयारी करनी है। तो फिर मैं मैथ्स में बहुत ज्यादा वीक था, मतलब 11th में मेरे अच्छे बिल्कुल अच्छे परसेंटेज नहीं आए थे, पर एनडीए करना था तो मैं मैथ्स में थोड़ा वीक था। फिर मैंने धीरे धीरे मैथ्स में काम करना शुरू किया, प्लान किया हर चीज। एक टाइम था जब मैंने अपना हर एक मिनट भी प्लान किया था, क्योंकि वो डर था अंदर कि हाँ करना है तो करना है। तो I used to sit with my best friend and learn maths from him. जो नहीं आता था उससे पूछता था, हमने हर चीज साथ में तैयार की। देन धीरे धीरे 12th पे और 2-3 डिबेट कॉम्पिटिशन्स आए, उसमें भी हम जीत के आ गए, फिर पास आया। ओनली 3 months were left for NDA. तो देन आई थॉट कि अब कुछ नहीं करूंगा, अब बस पढ़ाई करूंगा रिटर्न के लिए। तो तब हमने पूरे पूरे दिन बैठ के भी पढ़ाई की, तब मतलब स्मार्ट स्टडीज ज्यादा जरूरी थी, जैसे कि कुछ टॉपिक्स हैं वो नहीं समझ आते, कईयों के सबका लेवल सेम नहीं होता तो नहीं समझ आते। तो जैसे वैसे ही मैं कैलकुलस के साथ था, मेरे को कैलकुलस नहीं समझ आ रहा, तो देन आई लेफ्ट इट एंड देन आई आस्क्ड वन ऑफ माय सीनियर्स, देन आई आस्क्ड वन ऑफ माय सीनियर्स, तो उन्होंने कहा कैलकुलस छोड़ रहा है तो बाकी चीजें 4-4 बार कर ले। तो आई लेफ्ट कैलकुलस और बाकी चीजें मैंने 3-4 बार की, तो वो बाकी चीजें एकदम क्लियर थी दिमाग में, कैलकुलस छोड़ के सब चीजें मैंने अटेम्प्ट की एंड आई थिंक आई वाज एबल टू अटेम्प्ट इट। बट ऐसे धीरे धीरे कॉन्फिडेंस बढ़ता है, धीरे धीरे सीख मिलती है कि हाँ क्या करना है आगे। और जो अगर आसपास एनवायरनमेंट अच्छा रहे, सीनियर्स वगैरह या फिर कोई तुम्हें गाइड करने वाला रहे, तो और ज्यादा अच्छा हो जाता है।